إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد انسان کی یہ زندگی جو اللہ عز و جل کی طرف سے دی ہوئی پہلی اور آخری مہلت ہے یہ بڑی تیزی کے ساتھ اختتام کی طرف روانہ ہے ہر ڈوبنے والا سورج آپ کی اور میری زندگی کے ایک دن کو کم کر جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اعمار امتی ما بین 60 الى 70 سنہ اللہ عز و جل نے میری امت کو 60 اور 70 کے درمیان عمر دی ہے 70 کے ہنسے کو کراس کرنے والے بہت تھوڑے ہوں گے یہ زندگی کا سفر اس کی اختتام پر دو منزلیں ہیں دو ٹھکانے ہیں یا تو ہمیشہ کی جنت ہے اللہ ہم سب کو اپنی رحمت سے اپنی جنت میں جگہ عطا فرمائے آمین جہاں اللہ کی مہربانییں اللہ کی میزبانییں اللہ کی رحمتیں دودھ کی نہریں شراب کی نہریں شہد کی نہریں میٹھے پانی کی نہریں اور ہر وہ چیز جو انسان کی ڈیمانڈ ہوگی جو انسان کی تمنا ہوگی خوش نصیب ہے وہ جس کے زندگی کے اختتام پہ اس کو جنت مل جائے اور کتنا ہی بدنصیب ہے وہ جس کا اختتام جہنم کے گڑھے پہ ہوگا یہ قبر جو مرنے کے بعد آپ کا اور میرا ٹھکانہ بننے والی ہے یہ یا تو ریاض الجنہ ہے جنت کا باغیچہ ہے اور یا پھر آگ کا گڑھا ہے سوچئے اور اللہ عز و جل سب سے پہلے کہنے والے کو سوچنے کی توفیق عطا فرمائے میں اور آپ کیسی زندگی گزار رہے ہیں جس زندگی کے اختتام پر جنت ہمارے استقبال کے لیے ہوگی یا وہ دہکتا ہوا عذاب وہ کھولتا ہوا پانی جس کا ایک قطرہ اگر دنیا پہ گرا دیا جائے تو یہ زمین انگوری پیدا کرنے کی طاقت سے محروم ہو جائے وہ پانی جو انسان کے پیٹوں میں آئے گا انتڑیے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر باہر نکل جائیں گی وہ آگ جس پہ چہروں کو جلایا جائے گا چمڑی جل جائے گی بدلنا ہوں مالک کہتا ہے ہم بدل دیں گے نئی چمڑی دے دیں گے یہ جہنم کے گڑے کے اندر گرے ہوئے چاہیں گے چھلانگ لگائیں اور جہنم سے نکل جائیں اعیدو فیہا اس جہنم کے اوپر فرشتے لوہے کے گرز ان کے اوپر ماریں گے اور ان کو پھر جہنم کی تہ میں پہنچا دیا جائے گا ہر کلمہ پڑھنے والا اللہ پر یقین رکھنے والا اس کی خواہش ہے اس کی دعا ہے اس کی تمنا ہے کہ اللہ ہمیں جنت میں داخل فرما دے کیونکہ جنت چیز ہی ایسی ہے جنت نعمت ہی اللہ کی اتنی بڑی ہے صحیح مسلم میں موسیٰ علیہ السلام کا وہ واقعہ نقل ہے کہ اللہ عز و جل سے سوال کرتے ہیں اللہ سب سے آخری درجے کا جنتی کیسا ہوگا
मालिक कहता है मूसा अलैहिस्सलाम, ये वो जन्नती होगा जो पूरे सिरात को सबसे आखिर में क्रॉस करेगा। ये गिरता पड़ता तड़पता पार होगा, मुड़कर दहकती हुई जहन्नम को देखेगा और कहेगा अल्लाह तेरा शुक्र है, इस आग से बचाकर तूने मुझ पे वो एहसान किया जो किसी पर नहीं किया। इसके सामने एक दरख्त नमूदार होगा बड़ा खूबसूरत, ये कहेगा अल्लाह मुझे इसके नीचे बिठा दे। मालिक कहेगा अगर तुझे ये दे दी तो और मांगना शुरू कर देगा। वो कहेगा अल्लाह नहीं, इसके नीचे बिठा दे, और कुछ नहीं मांगता। थोड़ी देर के बाद एक और दरख्त कुछ फासले पर नमूदार होगा, ये बर्दाश्त करने की कोशिश तो करेगा लेकिन कर नहीं सकेगा। कहेगा अल्लाह इस दरख्त के नीचे बिठा दे। मालिक कहेगा तूने अभी वादा नहीं किया था। वो कहेगा अल्लाह वादा तो किया था लेकिन बस ये आखिरी डिमांड है, ये दे दे और नहीं मांगता। तीसरा दरख्त जन्नत के दरवाजे के करीब नमूदार होगा, ये कहेगा अल्लाह आखिरी सवाल है, इस दरख्त के नीचे बिठा दे। अल्लाह उसके नीचे बिठाएगा, ये अहले जन्नत के कहकों को सुनेगा, अहले जन्नत को अपनी नेमतों से लुत्फ अंदोज होते देखेगा, बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, कहेगा अल्लाह मुझे भी इस जन्नत में दाखिल फरमा दे। मालिक कहेगा जा जन्नत में चला जा। जन्नत में जाने वाला आखिरी मोमिन जन्नत में जा रहा है, खुयिल इलै अन्नहा मलआ, इसके दिल में गुमान पैदा होगा जन्नत तो भर गई, कहां जाऊं, हूरों की शादियां होगी, महल्लात में लोग दाखिल हो गए, मेरे लिए तो कुछ बाकी नहीं बचा, मैं जन्नत में कहां जाऊं। ये वापस लौटता कहता अल्लाह जन्नत में तो कुछ रहा नहीं, सब कुछ बट गया, मैं कहां जाऊं। मालिक कह गया मेरे बंदे क्या तू राजी होता है तुझे मैं इतनी बड़ी जन्नत दूं जितनी दुनिया के किसी बादशाह की पूरी बादशाहत हुआ करती है। ये कहेगा अल्लाह मैं राजी हूं। मालिक कहेगा ये तेरे लिए वमिस्लु ज़ालिक, इस तरह की एक और जन्नत। ये कहेगा अल्लाह मैं राजी हो गया। मालिक कहेगा इस तरह की 10 जन्नतें और इनाम के तौर पर देता। फिर ये बंदा कह रहा है अल्लाह मैं राजी हो गया, और अल्लाह इससे सवाल करता है बंदे मांग क्या मांगता है। जो ही अल्लाह कहेगा मांग क्या मांगता है, ये अपनी डिमांड की फहरिस्त सामने रख देगा, उरीदू कैदा वा कैदा, फला भी चाहिए, फला नेमत भी चाहिए, वो नेमत भी चाहिए, जन्नत की वो नेमत भी चाहिए। मालिक कहेगा तुझे दे दी। बंदे की डिमांड खत्म हो गई, अल्लाह कहता है अब्दी आवाला तुरीदू कैदा, तुझे फला नेमत नहीं चाहिए। अल्लाह उरीदू कैसा, ये तो चाहिए, जा तुझे ये भी दी। बंदे तुझे फला नेमत नहीं चाहिए, अपनी इसकी तलब खत्म हो गई है, अब अल्लाह इसको गिनवा रहा है, याद करवा रहा है, अपनी नेमतें बता रहा है और कह रहा है या अब्दी सल मिन्नी कज़ा, मुझसे ये मांग मैं तुझे दे दूंगा। बंदा मांग रहा है, अल्लाह दे रहा है। मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम ये सुनकर कहते हैं अल्लाह ये तेरा आखिरी दर्जे का जन्नती है तो आला दर्जे का जन्नती कैसा होगा। मालिक फरमाता है मूसा वो जन्नती तो वो है जिनको मैंने वो कुछ अता करना है जो ना किसी आंख ने देखा है, ना कान ने सुना है, ना दिलो दिमाग में किसी के ख्याल भी आया है। ये अल्लाह की जन्नत, इसीलिए अहले ईमान इस जन्नत के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करके अल्लाह से जन्नत को खरीद लिया करते थे। खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा, बड़ा माल दिया था, रब ने बड़ा अता किया था, अल्लाह से जन्नत का सौदा करते हुए सारा माल सारी जाहो हशमत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करते हुए खर्च कर दिया। और फिर अल्लाह ने अता किया, खदीजा घर से खाना लेकर चलती है अल्लाह के नबी के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नबी का नाम आए तो कह दिया करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सौदा घाटे का नहीं होगा यारो, नुकसान नहीं होगा फायदा होगा, तुम एक मर्तबा कहोगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्श वाला अल्लाह तुम पे अपनी 10 रहमतों का नजूल फरमा देगा। एक सहाबी ने आकर मेरे नबी से कहा था या रसूल अल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी दुआ के लिए वक्त मुकर्रर कर रखा है, एक हिस्सा आप पर दुरूद पढ़ता हूँ, तीन हिस्से दुआएं मांग लेता हूँ। आपने कहा दुरूद शरीफ ज्यादा भी पढ़ ले तो कोई हर्ज नहीं, फायदे की बात है। उसने कहा दो हिस्से दुरूद पढ़ूंगा, दो हिस्से दुआ मांगूंगा। आपने कहा और भी दुरूद पढ़ ले तो तेरा ही फायदा है। कहा तीन हिस्से दुरूद पढ़ूंगा, एक हिस्सा दुआ मांगूंगा। फरमाया और ज्यादा करे तो तेरा ही फायदा है। कहने लगा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज के बाद दुआ नहीं मांगूंगा, दुआ के सारे वक्त में आप पर दुरूद पढ़ता रहूंगा। इमाम कायनात, इमाम आजम, इमाम अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक हरकत करती है। फरमाते हैं मेरे साथी, अगर मांगने के वक्त पे मुझ पे दुरूद पढ़ता रहेगा, जो तूने मांगना है अर्श वाला बगैर मांगे अता कर देगा, तेरे गुनाहों को माफ कर देगा। वो दुरूद कौन सा? दुरूद लखी, दुरूद माही, दुरूद ताज, दुरूद मेड इन इंडिया, मेड इन पाकिस्तान, मेड इन रायमंड, मेड इन बरेली। वो दुरूद वो जो मोहम्मद ने बिलाल को सिखाया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी के सहाबी इस जन्नत के लिए क्या कर जाते? खदीजा आ रही है खाना लेकर, नबी के पास पहुंचने से पहले आसमान वाला जिब्राइल को भेज देता है और कहता है ए नबी, ये खदीजा आपके लिए खाना लेकर आ रही है, इसको इसके अल्लाह का सलाम कह दो, इसको जिब्राइल का सलाम कह दो। जिन्होंने जन्नत को समझा, जिन्होंने जन्नत की कीमत को जाना, फिर सब कुछ लुटा डाला, अल्लाह से जन्नत को खरीद लिया। मेरे नबी मिंबर पे चढ़ते हैं, कहते हैं कौन है 100 ऊंट दे दे मैं उसको जन्नत का टिकट देता हूं। उस्मान तेरी अजमतों पे कुर्बान। उस्मान रजी अल्लाह अन्हु वर्दा खड़े होते हैं, आका जन्नत का सौदा है तो ऊंट मुझसे लीजिए, अल्लाह की जन्नत मुझे दीजिए। नबी फिर मांगते हैं, उस्मान फिर देते हैं, नबी फिर मांगते हैं, उस्मान फिर देते हैं, नबी मांग रहे हैं, उस्मान दे रहे हैं, झोलिए भर रहे हैं और आखिरी बार अशरफिए भर के लाके उस्मान बस करो, उस्मान बस करो, आज के बाद तुम कोई अमल भी ना करो, अल्लाह ने मुझसे वादा कर लिया है तुम्हें जन्नत जरूर अता करेगा। मेरे नबी ने कहा था कौन है? यहूदी के पास मीठे पानी का कुआं है मदीने में, ये बड़ा महंगा पानी बेचता है, कौन है ये कुआं खरीद के दे दे? मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हस्ती जिसकी जुबान अपनी मर्जी से नहीं हिला करती, तब हिलती है जब अर्श वाला हिलाना चाहता है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु युहा, हर बंदा अपनी मर्जी से बोलता है, और मोहम्मद जब दीन की बात करते हैं अर्श वाले की मर्जी से बोलते हैं। कहा आका यहूदी से कुआं खरीद लाया हूं, कुआं आप, मैं आपको देता हूं, मुसलमानों में बांट दीजिए, रब की जन्नत का सौदा मुझे दीजिए। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम के पास एक शख्स आता है, कहता है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाग है, मेरे भाई का बाग है, मैं दरमियान में दीवार करना चाहता हूं, मेरे बीवी बच्चों की रिहाइश बाग के अंदर है, हम दोनों की इस दीवार के दरमियान में भाई की खजूर का एक दरख्त रुकावट है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे कहो ये दरख्त मुझे हिबा कर दे, हदिया दे दे, गिफ्ट दे दे, और अगर नहीं देता तो बेच दे, इसकी कीमत देने के लिए तैयार हूं, मैं दीवार बनाना चाहता हूं ताकि मेरी बीवी बच्चों की बेपर्दगी। हमारे घर में भी ये पर्दे का सिस्टम है, घर में इंसान गायब है, बेटी के साथ कजन गप्पे मार रहा है, अजी ओ नहीं जी तुसी नहीं समझे, मामू का पुत्र जो हो यार, ये मामू का बेटा है, भाई है, बचपन में खेले हैं, दोस्त हैं, इकट्ठे रहे हैं, बचपन के साथ ही हैं। अरे अल्लाह की शरीयत के अंदर भाई वो है जो इसकी मां जाया है या इसकी मां का दूध पीने वाला है, मामू का बेटा इसके लिए बालिग होने के बाद पर्दे का हक रखता है, देवर पर्दे का हक रखता है, जेठ पर्दे का हक रखता है, मोमिन का घराना बापर्दा हुआ करता है, भेड़ बकरियों का अय्यड़ नहीं हुआ करता, जिसका मुंह उठाए वो अपने घर में दाखिल हो जाए, ना पर्दे की तमीज है, ना बच्चियों को बाहर निकालने की तमीज है, ये इतवार बाजार की शॉपिंग के लिए जा रही है, ये शादी के फंक्शन के लिए जा रही है, चेहरा खुला है, गंदे लिबास है, ये अहले ईमान का घराना नहीं। अहले ईमान, आका दीवार बनाना चाहता हूं, भाई से को खजूर मुझे दे दे, नबी सिफारिश करते हैं, वो नहीं मानता।
اللہ کے نبی کہتے ہیں یہ درخت اس کو دے دے، اس درخت کے بدلے میں جنت میں ایک درخت پھل والا میں دیتا ہوں، اس کی گارنٹی مجھ سے لے لے، اللہ عطا کرے گا. وہ پھر بھی نہ مانا. ابو دحدہ رضی اللہ عنہ